एक ऐसा जानवर जो बिना पंख के 100 मीटर तक उड़ जाता है। ये है कोलुगो, जो साउथ ईस्ट एशिया के जंगलों में पाया जाता है। इसे फ्लाइंग लीमर कहा जाता है, लेकिन ये न बंदर है न उड़ने वाला पक्षी। इसके पूरे शरीर पर स्किन की एक चादर होती है, जिससे ये एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक ग्लाइड करता है। ये पत्ते, फल और फूल खाता है और इतना शांत रहता है कि शिकार भी इसे पकड़ नहीं पाता। अगर ये अचानक आपके सामने आ जाए तो आप भागोगे या वीडियो बनाओगे?